आदाब, नमस्कार, सलाम। मैं निदा फातिमा ह्यूमन वेलफेयर सोसाइटी की तरफ से आज ये बताऊंगी कि कैसे एक इम्यूनिटी बढ़ाने वाली टी बनाएं जिससे हम ठंडक से और खांसी ज़ुकाम से बचे रहें। या जकड़न हो जाती है, कफ़ हो जाता है, तो उसमें ये टी बहुत ज़्यादा ही आपको फ़ायदेमंद होगी। और प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। इम्यूनिटी बढ़ाने वाली इस टी को हम घर में बना सकते हैं, घरेलू नुस्खों से बना सकते हैं। आजकल कोरोना वायरस फैल रहा है, ये हर कोई जान रहा है, तो उससे बचने के लिए भी ये है कि आपको ठंडक नहीं होना चाहिए। और ठंडक से बचने के लिए हम इस टी का सेवन सुबह नाश्ते के बाद और दोपहर के खाने के बाद और शाम को खाने के बाद कर सकते हैं, मगर कम मात्रा में, क्योंकि ये टी बहुत गर्म भी होगी। अब इस टी को बनाने के लिए क्या क्या इस्तेमाल किया जाता है इसको मैं बताने वाली हूँ। सबसे पहले हम 1 इंच का जिंजर का टुकड़ा लेंगे। अब मैं जिंजर में बताऊँ आपको जिंजर में क्या क्या होता है। जिंजर में फैट होती है, कैल्शियम होता है और फॉस्फोरस होता है, और इसमें जो है आयरन पाया जाता है और विटामिन सी पाई जाती है। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये जिंजर जो है ये ठंडक और जकड़न में भी काम आती है। ये अजवाइन पत्ती है, मैंने ये अजवाइन की पत्तियां ली हैं। आप चाहें तो ये वाली अजवाइन भी ले सकते हैं। देखिए इस तरह की अजवाइन है और बहुत कम मात्रा में लीजिएगा, बहुत कम मात्रा में अजवाइन हम ले सकते हैं, थोड़ी सी अजवाइन, क्योंकि बहुत ख़ास ही गर्म होती है। तो अजवाइन डायरेक्ट नहीं लेंगे, इसको भिगो के रख देंगे, फिर छान के लेंगे। और पत्ती आप 4-5 पत्ती ले सकते हैं। अजवाइन के फ़ायदे ये हैं, ओमेगा फैटी 3 एसिड इसमें बहुत होता है, और अजवाइन में फाइबर का एक अच्छा स्रोत भी मानी जाती है, और इसमें फ़ैट की मात्रा भी नियंत्रित करती है। ठंडक और ज़ुकाम में भी अजवाइन का काम होता है, अजवाइन को यूज़ किया जा सकता है, और अर्थराइटिस वगैरह में भी इसे यूज़ कर सकते हैं अजवाइन को, और ठंडक में तो इसका काम है। अब एक चीज़ और है, ये जिस तरह की लंबी लंबी जो आप घास देख रहे हैं, ये जो है ये मैंने अपने हाथ में जो लेके रखी है लेमन ग्रास है, या फिर इसे जराकुश भी कहते हैं। हमारे एरिया में इसे जराकुश कहते हैं। इसे पौधों में गमले में उगाया जा सकता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीसेप्टिक और विटामिन सी जैसे औषधीय गुण इसमें पाए जाते हैं। और ये क्योंकि जो है इसमें एंटीऑक्सीडेंट होती है, तो इसमें जो है इसलिए ये विभिन्न प्रकार के दर्दों में इस्तेमाल होती है। और ज़्यादातर इसको ठंडक और जकड़न से निपटने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। खांसी, ज़ुकाम और थकावट में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो मैंने 5 से 7 पत्ती लेमन ग्रास की ले ली है। अब एक और इंग्रेडिएंट है, ये है तुलसी। और अब हम लेंगे 3 जवे लहसुन के। लहसुन जो है इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में गंधक होती है। इसे पीसने पे एल्सिन नामक का यौगिक प्राप्त होता है। तो इसके अलावा इसमें प्रोटीन, एंजाइम, विटामिन सी, सेपोनिन, फ्लेवोनाइड आदि पदार्थ भी पाए जाते हैं, और ये भी सर्दी ज़ुकाम में बहुत काम आता है। और एक और ये है, ये देखिए आप, मैंने लिए तुलसी। तुलसी हम लेंगे, तुलसी को तो सभी को पता है, तुलसी के मुझे ज़्यादा कुछ बेनिफिट्स बताने की ज़रूरत नहीं है। तुलसी लेंगे, तुलसी की कुछ पत्तियां लेंगी। हाँ, मैंने बहुत ज़्यादा पत्तियां ले रखी हैं, तो हम थोड़ी सी पत्तियां लेंगे तुलसी की। और फिर इन सब चीज़ों को, इसको अभी मैं मैश कर लूँगी, लहसुन को और अदरक को, और इन सबको लेकर हम 1 लीटर बॉटल पानी लेके उसमें पका लेंगे। मैंने इसको कद्दूकस कर लिया है, आप देख सकते हैं कि मैंने कद्दूकस इसको कर लिया है, और लहसुन को भी कर लिया है। अब पानी इसका खूब 1 लीटर पानी हम खौला लेंगे, उसमें इसको थोड़ा पका लेंगे। तुलसी की पत्तियां बहुत कम मात्रा क्वांटिटी में मुझे डालना होंगी, ज़्यादा नहीं, कोई चीज़ ज़्यादा नहीं लेंगे, थोड़ी ही मात्रा में लेंगे। और फिर इसे हम खौला लेते हैं। इस पानी को मैंने पका लिया है, और पकने के बाद ये कुछ इस तरह का दिखता है। ये देखिए इस तरह का ये पानी है। इसको मैंने 5 से 10 मिनट बॉईल किया है। ये देखिए, अब इसको हम छान लेंगे। ये देख सकते हैं आप, इस तरह का हो गया है पानी। अब हम इसको अच्छी तरह से छान लेते हैं। छान के
हम इस पानी को एक थर्मस में भर लेंगे, ताकि वो गर्म भी रहे। और अगर आप थर्मस में नहीं भरना चाहते तो आप जो है बार बार इसको गुनगुना करके पी लें, ज़्यादा खौलता हुआ मत पी लें, हल्का गुनगुना ही पिए पानी। ये देखिए मैंने इसको छान लिया है और इस तरह से एक थर्मस में भर लिया है। उसके बाद मैं जो हूँ इसको गिलास में निकाल के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, अब इसको थोड़ा ठंडा हो जाने दिए, खौलता हुआ पानी मत पी लीजिएगा। ये देखिए छानने के बाद ये इस पानी का कलर कुछ इस तरह का हो गया है और इसे अब हम हल्का ठंडा करके पी सकते हैं। इस पानी से हाँ ठंडक से बचाव हो सकता है। मैं ये कोई दावा नहीं कर रही हूँ कि आप इससे कोरोना से बचेंगे, लेकिन अपने आप को ठंडक ना होने दिए, जकड़ने ना दीजिए। तो काफ़ी हद तक ये जकड़न और ठंडक से बचाव करता है। इसमें तुलसी पड़ी है, इसको जो बुखार से बचाव करती है। जब तक जो है ये वायरस चल रहा है, मैं ही चाहूँगी कि आप लोग इसे थोड़ी थोड़ी मात्रा में लेते रहें। हो सकता है ये किसी औषधि के रूप में आपके काम आ जाए। हो सकता है ये, इसे आप हर्बल चाय भी कह सकते हैं, काढ़ा भी कह सकते हैं। इसको अगर बराबर क्वांटिटी में लेना कोई बुरा भी नहीं है। तो हम लोग को खाने के बाद ऑब्वियसली पी सकते हैं इसको। तो मैं आप लोगों की बहुत शुक्रगुजार रहूँगी कि आप मेरे चैनल को लाइक कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं। थैंक यू सो मच।